आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफशा के दस्तरखान में अफशा आपकी खिदमत में फिर एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ हाजिर है। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि बीफ के मज़ेदार से पाए कैसे तैयार किए जाते हैं। अक्सर लोग घर में ट्राई करते हैं मगर वैसा टेस्ट नहीं आता, तो रेसिपी को हमारे पूरा देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो चलिए जनाब, जल्दी जल्दी पाए बनाना